पूर्ण घ्या, जे कट करायचं मी करतो. इनको ना यहाँ L4 L5 में थोड़ा डिस्क बच है. पुढे सगळं येतं दिसतं का मी सगळं? L4 L5 में यहाँ डिस्क बच है. ये जो गड्डी है थोड़ी सी बाहर आई है और L1 L2 में, इसके कारण उसको उनको कमर में दर्द है. कितने दिनों से दर्द है आपको? सर ये लगभग 15-20 दिन हो रहा है. 15 दिन. कुछ आपने हेवी वेट उठाया था क्या जड़? नहीं, जब भी उठाया तभी कुछ नहीं हुआ था. हाँ, ऐसा दूध को पोछा मारने जा रहा था तभी ऐसा प्रॉब्लम हो गया. आ जाओ इधर एक बार. ओके सर, लेट जाए. हाँ लेट जाइए, उल्टा लेट जाइए. ऐसा ना. ये इस एरिया में पेन है ना, और गोलियां खा के भी उसको कुछ कम नहीं लग रहा ना? नहीं ना, ठीक है. मैं बहुत देर तक रहता था तब तक होता. ओके. इसके बाद फिर दर्द चालू हुआ. तो 8 बज गया, 8 बज गए सर. तो इसको हम ना काइरोप्रैक्टिक करेंगे, उसके साथ थोड़ा सा टेंस मशीन, एक्यूपंक्चर और कपिंग करेंगे ना, तो 3 सेशन में इसमें काफ़ी कम हो जाएगा आपका. रोज़ आने की ज़रूरत नहीं है आपको. आज आए तो 2 दिन के बाद छोड़ के आइए, फिर 4-5 दिन के बाद. ऐसा बीच में हमें देखना पड़ता है कम ज़्यादा क्या होता है, इसलिए बीच में हम गैप काट डालते हैं. बीच में कुछ आपको गोली खाने की ज़रूरत नहीं, कुछ ये खाने की ज़रूरत नहीं है. ये जो मुंह में छाला पड़ा है तो दवा लीजिए. हाँ, उसका तो ले लीजिए. मुंह में छाला है उसका ले लीजिए. सीधा सो जाइए अभी. ले जाइए सीधा. लूज छोड़ना है, हाथ नीचे लीजिए. कट कर. लूज छोड़ना है. लूज. बस ये लूज छोड़ना है. लूज. यस. लूज छोड़ना है. बहुत जाम हो गई बड़ी. जाम हो गया. बहुत आराम किया क्या, पेन है इसलिए. लूज छोड़ो, इसको लूज छोड़ो. थोड़ा सा ऐसा है जी, वजह से आता है. लूज. नेक्स्ट टाइम आए हो तो ट्रैक पैंट पहन के आने का. जितना कपड़े लूज रहते हैं उतना वो इजी हो जाता है. ये बहुत टाइट पड़ा है, इसके नहीं लूज हो रहा. लूज. थोड़ा सा ऊपर आओ ना. बस इसको लूज छोड़ना है. गर्दन को लूज छोड़ो, उठाओ मत. उल्टा लग जाओगे. हाथ नीचे. इसको रख, इसे रखना है. लूज छोड़ो. लूज. लंबी सांस ले लो. छोड़ो. और एक बार छोड़ो. और एक बार छोड़ो.
लूज। आया क्या आवाज? इस तरफ एक साइड पे आ जाओ। अच्छा थोड़ा सा आगे, एक साइड इधर मुंह करो। इसको फोल्ड करना है। काट लो इधर, सर नीचे रख दो और लूज छोड़ो। लूज और थोड़ा सा लूज, उस तरह। यहाँ पकड़ो, लूज छोड़ो, ये पकड़ो हाथ ऐसा। हाँ ऐसा हाँ, यस। सीधा हो जाओ, थोड़ा सा नीचे जाओ, नीचे उठा जरा, रख दो नीचे। लंबी सांस लेनी है, छोड़नी है। कहाँ तक बजा? यहाँ से लेके यहाँ पे लो छोड़ो। देखो उठ के कैसा है कमर का। ऊपर हाँ उठ के देखो ना कैसा है कमर का। देखो थोड़ा चल के उधर देखो कैसा है। उधर तो इधर है कुछ कम लग रहा है कि नहीं पहले से? बहुत कम है। कितना परसेंट? 20-30%? हाँ इधर अब ज़्यादा खींचा है। हाँ एक बार सो जाओ सीधा। अब जीन पहन के आए ना इसलिए हाँ, जींस का लोअर पहन के आता है। सो जाओ सीधा सीधा सीधा। यहाँ से है लूज छोड़ो इसको, लूज लूज। अब 1 मिनट इधर आओ, एक पैर पकड़ना है यहाँ। ऐसा ही है? हाँ दोनों हाथ से पकड़ो, मोबाइल को उधर लूज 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 लूज। उधर का पकड़ो। बहुत टाइट हो ना। हाँ ना, पैर बहुत हो जाएगा। लूज लूज लूज। अभी देखो उठ के। सीधे उठेंगे ज़्यादा हो रहा है। सीधा नहीं उठने का, एक साइड में हो गया उठने का। हाँ अभी देखो चल के जरा। बहुत आराम है लेकिन है ही। नहीं पूरा तो एक साइड टाइम होगा नहीं। पहली बार 40-50% कम हो जाएगा, सेकंड इसमें 70 तक कम हो जाएगा, थर्ड इसमें 90 तक कम हो जाएगा। मैं थोड़ा एक्सरसाइज बताऊंगा इसका। एक्सरसाइज करोगे तो बाद में मेरे यहाँ क्या किसी के डॉक्टर के पास जाने की जरूरत नहीं कमर के लिए। अच्छा थोड़ा नीचे झुक के देखो अभी कैसा है। अच्छा हाँ जाओ जो यहीं से दिक्कत हो रहा है। आ रहा है झुकने को। लेकिन दर्द बहुत हाँ इधर ही दर्द हो। इधर कितने दूर में हो रहा है? इधर ये वाला पास ज्यादा हो। इधर हाथ रखो। पीछे नहीं आना है, जगह पर रहना है। छोड़ो। ये और खुदा होगा। नहीं इधर तक नहीं है। हाँ इधर तक यहाँ तक आई है। और पहले से 30 थोड़ा दाम हुआ है इधर। आराम हुआ है। आराम है ना? थोड़ा बहुत आराम। ठीक है, अभी मशीन लगाएंगे उससे काफ़ी कम हो जाएगा। ठीक है, पॉज करो।